गंगा जल का पानी आखिर खराब क्यों नहीं होता है? क्या है इसके पीछे का कारण? आइए जानते हैं। लोगों के धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गंगा जल को काफी समय तक स्टोर करके रखा जा सकता है। साइंटिस्ट के अनुसार गंगा जल के इतने लंबे समय तक शुद्ध होने के पीछे मुख्य 4 कारण हैं। पहला, गंगा नदी में वर्ल्ड के दूसरी नदियों की तुलना में 25% ज्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है। दूसरा, गंगा नदी के बहाव क्षेत्र में कुछ ऐसे पौधे पाए जाते हैं जो गंगा जल को शुद्ध और ताजा बनाए रखती है। तीसरा, गंगा नदी पहाड़ी क्षेत्र से होते हुए आती है, जिस कारण से काफी तरह के मिनरल्स पानी में मिक्स हो जाते हैं। और रिसर्च में पाया गया कि गंगा नदी के पानी में सल्फर की मात्रा काफी ज्यादा है। चौथा, साइंटिफिक रिसर्च में पाया गया कि गंगा जल में कुछ ऐसे वायरसेस पाए जाते हैं जो गंगा जल में मिले बैक्टीरिया को खाकर अपना जीवन व्यतीत करती है, जिससे कि गंगा जल सड़ता नहीं है और उसे लंबे समय तक स्टोर करके रखा जा सकता है। वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय गंगा मैया जरूर